हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यहाँ पर तमिल देखिए समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस क्या आपके पास Redmi का Note 10s डिवाइस है? जी गाइस, अगर आपके पास Redmi का Note 10s डिवाइस तो लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर पे देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया था हमारे स्पीकर में साउंड कम हो चुका है। हालांकि आपके डिवाइस में अपडेट आना काफ़ी टाइम से बंद हो चुके हैं, बट आपका सवाल हो सकता है एंड किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल है कि हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भरी जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भी प्रॉब्लम हो आपके स्पीकर रिगार्डिंग, आपको इस वीडियो को एंड तक पढ़ने देना। मैं यहाँ पर आपको चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बता रहा हूँ सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गाइस यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में आओगे एक चीज़ ध्यान रखना, आपको जाना अबाउट फोन में, आपको चेक करना कोई अपडेट। जैसे किसी भाई का सवाल था कि अपडेट करने के बाद हमारा स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, तो रेडमी के डिवाइस में कभी अपडेट के साथ में कुछ ना कुछ बग आ जाते हैं जिससे हमें काफ़ी सारे इशू देखने को मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद कोई इशू आ रहा है स्पीकर में, तो आपको जो अपडेट चल रहा है उसे आपको री अपडेट पे लगा देना है, जो भी बग वगैरह से होगा वो फिक्स हो जाएगा। देन आपको आना नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एडिशनल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको एसेसिबिलिटी पे जाना है, यहाँ पर 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पे आओगे आपको चेक कर लेना ऑडियो बैलेंस लेफ्ट की तरफ दिखा रहा है कि राइट साइड दिखा रहा है। लेफ्ट या राइट किधर भी हो इसे आपको बीचों बीच में कर देना डिफॉल्ट पे, ठीक है। इतना करने के बाद आपके स्पीकर में से प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। दूसरी बात, किसी भाई का सवाल होगा हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, अगर पहले से ही आपका बीचों बीच में लगा हुआ है तो आपको एक बार लेफ्ट या राइट करके दोबारा से बीचों बीच में लगा देना है, अपडेट हो जाएगा। एक बार इसे हिला देना आके, ठीक है। प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। आने के बाद आपको क्लियर स्पीकर पर क्लिक करना है। हालांकि यहाँ से मत करना क्योंकि यहाँ से आवाज़ कम आती है। आपको करना क्या है, गूगल पे जाना है एक पे ब्राउजर पे, और यहाँ पे आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर, ठीक है। जैसे आप सर्च करोगे क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट पर ही आ जाएगी। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, बट आपको ऐड पर ध्यान नहीं देना है क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है। तो आपको ये बटन सा दिखाई दे रहा है, बॉर्डर से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी पानी डस्ट वगैरह कुछ भी भर के आपको स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं इस पर, ठीक है। तो आपने देखा काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी पानी वगैरह कुछ भी भरा हुआ आपके स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा। आपके स्पीकर में प्रॉपर तरीके से साउंड आ जाएगा। एक चीज़ बता दूं, जैसे आप इस बॉक्स पे क्लिक करोगे जो बटन निकलता है तभी ऑन होगा, इस पर क्लिक करोगे तभी ऑफ होगा। इस चीज़ का ध्यान रखें, ठीक है। तो आपको लगातार 2-3 बार चला देना एंड 2-3 बार चलाने के बाद प्रॉपर तरीके से आपका साउंड है स्पीकर क्लियर हो जाएगा। प्रॉपर तरीके से स्पीकर में आवाज़ आने लगेगी इस सेटिंग को फॉलो करने के बाद। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना चाहिए। यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना, कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।